हेलो फ्रेंड्स, तो आज हमारे पास एक और पार्सल आया है और मुझे लगता है उसमें कुछ स्टडी की चीज होने वाली है। अरे इसमें क्या क्या हो सकता है? इसमें एडिशन, सब्ट्रैक्शन और भी बहुत चीजें हो सकती है। तो चलिए दोस्तों, इसको ओपन करके देखते हैं। क्या आप गैस कर सकते हो उसमें क्या हो सकता है? क्या हो सकता है? इसमें कुछ स्टडी की चीज है, तो वो तो हमें खोलने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए खोलते हैं फ्रेंड्स। मैं खोलूंगी। मैंने कहा मैं खोलूंगी। अच्छा, तुम ही खोल दो। ठीक है। फ्रेंड्स, ये तो सच में स्टडी वाली किट्स है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारी एबेकस स्टडी ब्लॉक्स को। ये कितना सुंदर दिखता है ना? और इसमें तो कलरफुल भी है। तो फ्रेंड्स, चलिए हम इसको समझते हैं कि इसको कैसे सॉल्व करते हैं। ये क्या है? इससे क्या होता है? इससे हम प्लस माइनस के सम्स भी सीख सकते हैं और इससे बहुत ही कुछ सीख सकते हैं। इनसे हम काउंटिंग कर सकते हैं 1 2 3 4। तो फ्रेंड्स, आप भी रेडी हो कि इसको कैसे सॉल्व करा जाता है? हाँ, तो मैं भी चलिए। रेडी हूँ। चलो करते हैं। गाइस, हम दोनों तो बहुत ही एक्साइटेड है। क्या आप भी एक्साइटेड हो? यस।